today we were discussing about the full employment and zero unemployment. Okay, clear? So basically the condition is full employment does not mean zero unemployment. Okay? Yes. There will always natural rate of unemployment. Okay? जो हमने involuntary unemployment कहा था उसे natural rate of unemployment भी कह सकते हैं. There will always be a natural rate of unemployment in the economy and this will be involuntary unemployment and it is due to क्यों arise होती है? Due to economic cycles or business cycles. ठीक है? Clear? Now, in economic cycles or business cycles की वजह से we have basically two types of unemployment which are generally prevalent or found in an economy. In business cycles की वजह से एक economy में जो basic दो तरह की unemployment हैं वो कौन सी हैं? These are one is frictional unemployment and the other one is structural unemployment. ठीक है? Frictional and structural. IED में भी पढ़ के आए हैं हम इनको. Okay? So the natural rate of unemployment. Natural rate of unemployment. Will be prevalent in the economy even in case of full employment. Full employment के case में not equilibrium. Full हमने कहा ना full employment does not mean zero unemployment. Okay? Zero unemployment नहीं है. Full employment का मतलब ये नहीं है कि बिल्कुल unemployment है ही नहीं. Okay? Full employment का मतलब ये नहीं है कि कोई लोग कोई unemployed है ही नहीं. ठीक है? वहाँ पे सर्टेन टाइप ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट और कुछ लोग जरूर अनएम्प्लॉयड होंगे. ठीक है? और उस अनएम्प्लॉयमेंट को हमने क्या कहा? दैट विल बी द नेचुरल रेट. जितनी अनएम्प्लॉयमेंट हमेशा अवेलेबल होती है इकोनॉमी में उसे नेचुरल रेट, उस रेट को हम कहते हैं नेचुरल रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट. ओके, दिस विल ऑलवेज बी अवेलेबल इन फुल एम्प्लॉयमेंट. फुल एम्प्लॉयमेंट की कंडीशन में हमेशा अवेलेबल होगी. क्यों होती है? Due to economic cycle and कौन सी प्रॉब्लम है ये? This is frictional due to economic cycle. Certain types of unemployment are always prevalent and these are frictional unemployment and structural unemployment. ठीक है? Frictional and structural. Frictional हमने जैसे पढ़ा था कि नाम से ही पता चलता है friction create हुआ. It is created due to immobility of factors. The factors are perfectly immobile or you can say imperfectly mobile. Factors perfectly mobile नहीं है. एक जगह से दूसरी जगह पे जब वो shift होते हैं तो they have to remain unemployed for some time period. Right? यही पढ़ा था हमने IED में. जब migration होती है workers एक जगह से दूसरी जगह shift होते हैं so for a certain time period they have to remain unemployed. This type of unemployment is known as frictional. Mobility की वजह से, movement की वजह से, migration की वजह से create हुई. Friction भी तो ऐसे ही create होता है दो objects की surfaces के बीच में. जब एक object move करता है तो उन दोनों की surface के बीच में friction force arise हो जाती है ना. यही था. Same है यहाँ पे भी. जब workers move करते हैं, migrate होते हैं, shift होते हैं एक place से दूसरे place पे, so for some time period they have to remain unemployed. बताया था फॉर एग्जाम्पल जब लड़की की शादी हो जाती है तो शी हैज टू शिफ्ट टू देयर इन-लॉज. तो जाते तो जो वेट नहीं कर रही ना कि अगले दिन ऑफिस में चली गई ज्वाइन कर दी, नहीं ना, उसको नई जगह पे जाके नई जॉब ढूंढनी पड़ेगी. ओके, सो कुछ टाइम के लिए अगर वो दूसरी जगह पे शिफ्ट होगी, सेम लोकेलिटी है, सेम सिटी है, तो वो पुरानी जॉब छोड़ने की जरूरत नहीं है. बट अदरवाइज अगर लोकेलिटी सिटी चेंज होता है तो शी हैज टू लेफ्ट has to leave the old job and has to search for the new job. तो कुछ time gap आ जाएगा ना बीच में, कुछ time के लिए search करना पड़ेगा. तो उस time के लिए वो क्या हो गई? Unemployed हो गई. क्यों हुई? क्योंकि उसे move करना पड़ा एक जगह से दूसरी जगह. इसी तरीके से parents shift कर जाते हैं, transfer हो जाता है तो बच्चों को भी shift होना पड़ता है. तो in case they have to leave the old job to move or to migrate to the new places. इसी तरीके से जो rural वर्कर्स हैं दे मूव टू अर्बन एरियाज इन सर्च ऑफ बेटर जॉब अपॉर्चुनिटीज. जो रूरल पीपल हैं वो बेटर जॉब अपॉर्चुनिटीज के लिए अर्बन एरियाज में शिफ्ट होते हैं, माइग्रेट होते हैं. तो रूरल में कुछ ना कुछ काम, एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज तो परफॉर्म कर रहे थे ना,
ठीक है, बट जब वो अर्बन एरियाज में माइग्रेट होते हैं बेटर अपॉर्चुनिटीज के लिए, तो उन्हें काम ढूंढने में कुछ टाइम लग रहा है, ठीक है, तो कुछ टाइम के लिए वो अनएम्प्लॉयड है, तो वो क्या अनएम्प्लॉयमेंट है, उसे हम फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट कहते हैं। इट इज क्रिएटेड ड्यू टू मोबिलिटी, वर्कर्स आर नॉट परफेक्टली मोबाइल, दैट्स व्हाई दिस टाइप ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट अराइजेस, ठीक है, इनपरफेक्ट मोबिलिटी की वजह से क्रिएट होती है, इनपरफेक्ट मोबिलिटी ऑफ फैक्टर्स। और यू कैन से इतना भी कहोगे मूवमेंट ऑफ फैक्टर्स या मोबिलिटी ऑफ फैक्टर्स या माइग्रेशन ऑफ वर्कर्स की वजह से क्रिएट होती है तो चलेगा, ठीक है, वर्कर्स जब मूव करते हैं तभी क्रिएट होती है। नेक्स्ट वन इज स्ट्रक्चरल, जब इकोनॉमी में स्ट्रक्चर चेंज होते हैं, पैटर्न ऑफ प्रोडक्शन मैथड्स और टेक्नोलॉजी ऑफ प्रोडक्शन चेंजेस, जब इकोनॉमी में इस तरह के चेंजेस आते हैं कि प्रोडक्शन का पैटर्न या टेक्नोलॉजी या मैथड्स चेंज होते हैं, ठीक है, लविश वी आर ऑल्सो इन द क्लास तो सिट प्रॉपरली, ओके। तो स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब है किस वजह से क्रिएट होती है, जब प्रोडक्शन का पैटर्न या टेक्नोलॉजी चेंज होती है ड्यू टू चेंज इन टेक्नोलॉजी टेक्निकल चेंजेस, इकोनॉमी में स्ट्रक्चर चेंज हो गया, किस चीज़ का, प्रोडक्शन का स्ट्रक्चर चेंज हो गया, प्रोडक्शन के मैथड या टेक्नोलॉजी चेंज हो गई है, तो कुछ लोगों को अनएम्प्लॉयड, लाइक अगर एक फैक्ट्री एक कंपनी में एक नई मशीन इंस्टॉल की गई है, ठीक है, और कुछ पुराने वर्कर्स या कुछ वर्कर्स दोज हु आर नॉट फैमिलियर टू द न्यू टेक्नोलॉजी और द न्यू मशीन, द कंपनी विल रिप्लेस देम विद अ न्यू वन, ओके। नई मशीन ऑटोमेटिक मशीन या एडवांस टेक्नोलॉजी अगर इंस्टॉल की गई है तो वो लोग जो पुरानी टेक्नोलॉजी से फैमिलियर हैं ट्रेंड हैं, ठीक है, तो कंपनी उसको रिप्लेस कर देगी, किनके साथ, नए पर्सन को हायर कर लेगी जो न्यू टेक्नोलॉजी के साथ फैमिलियर हैं और ट्रेंड हैं, ठीक है, तो वो लोग उस टेक्नोलॉजी के आने की वजह से, या फिर टेक्नोलॉजी ने ही रिप्लेस कर लिया, अब हमें वर्कर्स की ज़रूरत नहीं है, वो काम मशीन कर लेगी, होता है ऐसा, मशीन ऑलवेज रिप्लेस ह्यूमन बींग, मशीन ह्यूमन बींग को रिप्लेस कर लेती, ऑपरेट करने के लिए वर्कर्स की ज़रूरत है, लेकिन उतनों की तो नहीं है जितना पहले मैन्युअली कर रहे थे, 10 लोग एक काम को कर रहे थे, अब एक मशीन उसको कर सकती है, तो मशीन को ऑपरेट करने के लिए एक ही वर्कर की ज़रूरत है, 9 तो हटा दिए जाएंगे ना, तो 9 क्यों हटे, क्योंकि मशीन प्रोडक्शन का पैटर्न लेबर इंटेंसिव से कैपिटल इंटेंसिव पे आ गए ना, तो कुछ लोगों को मशीन ने रिप्लेस कर लिया, कुछ लोगों को, सबको तो नहीं किया ना, कि कुछ को मशीन को भी ऑपरेट करेंगे, ओके। तो या तो ऐसा हुआ कि नई टेक्नोलॉजी आई तो पुराने वर्कर्स को रिप्लेस कर दिया गया विद द न्यू वर्कर्स, दोज आर फैमिलियर और ट्रेंड विद द न्यू मशीन, जिनको नई टेक्नोलॉजी में एडवांस ट्रेनिंग मिली हुई है, उनको हमने हायर कर लिया, ठीक है, पुराने ओल्ड वर्कर्स को हमने रिप्लेस कर दिया उनसे, ओके। या फिर ऐसा हो सकता है कि मशीन ने रिप्लेस कर दिया ह्यूमन बींग को, तब भी वो लोग क्या हो गए, अनएम्प्लॉयड हो गए, तो अल्टीमेटली क्या हुआ, स्ट्रक्चर चेंज हुआ इकोनॉमी में, हम लेबर इंटेंसिव से किस पे शिफ्ट हो गए, कैपिटल इंटेंसिव पे शिफ्ट हो गया, स्ट्रक्चर ही तो चेंज हुआ, ढांचा चेंज हो गया प्रोडक्शन, ओके। तो इससे हम कहते हैं कि जब टेक्नोलॉजी या मैथड्स ऑफ प्रोडक्शन चेंज होते हैं तो कुछ लोग या सम पीपल बिकम अनएम्प्लॉयड, कुछ लोग अनएम्प्लॉयड हो जाते हैं टेक्नोलॉजी या मैथड्स ऑफ प्रोडक्शन चेंज होने की वजह से, दैट अनएम्प्लॉयमेंट इज नॉन एज स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट, उसे हम स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट कहते हैं, ठीक है, क्लियर। सो जो नेचुरल रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट है वो किसकी वजह से एग्जिस्ट करती है, इन दोनों टाइप्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट की वजह से, ओके। नेचुरल रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट या इनवॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट एग्जिस्ट, दैट मीन्स देर आर फ्रिक्शनल एंड स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट, देर इज फ्रिक्शनल और स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट इन द इकोनॉमी, वहाँ पे प्रेजेंट है, प्रिवेलेंट है, या तो ये या तो फ्रिक्शनल या स्ट्रक्चर ऑलवेज प्रेजेंट होती है, प्रिवेलेंट होती है इकोनॉमी, ठीक है। फुल एम्प्लॉयमेंट का मतलब जीरो अनएम्प्लॉयमेंट नहीं होता है, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट हम करते हैं आप डेफिशिएंट डिमांड एंड एक्सेस डिमांड, प्रॉब्लम ऑफ डेफिशिएंट डिमांड एंड एक्सेस डिमांड, ये डेफिशिएंट डिमांड क्या होती है और एक्सेस डिमांड क्या होती है। प्रॉब्लम डेफिशिएंट एंड एक्सेस डिमांड, कल भी हमने पढ़ा था ना, तो डिमांड जब कम हो
वो बेटर होती है इकोनॉमी के लिए, ना ही डिमांड जो सरप्लस से हो, एक्सेस से हो, वो इकोनॉमी के लिए अच्छा है. दीज बोथ दीज आर नॉट ए गुड साइन फॉर द इकोनॉमी और नॉट ए गुड इंडिकेटर फॉर द इकोनॉमी. इकोनॉमी के डेवलपमेंट या ग्रोथ में दोनों ही एक अच्छे इंडिकेटर नहीं माने जाते. ना तो डिमांड कम होनी चाहिए ना ज़्यादा होनी चाहिए, बैलेंस इक्विलिब्रियम में होनी चाहिए. ठीक है, सो व्हाट इज द क्वेश्चन, when the planned AD is less than the planned AS, right? Clear? The deficit, the problem or the situation of deficit demand arises when the planned aggregate demand or the demand which the people plan to make in the economy is quite lower than the level of output which the producers plan to produce. लोग को कम डिमांड करना चाहते हैं और प्रोड्यूसर ज़्यादा आउटपुट प्रोड्यूस कर रहे हैं. ठीक है, तो डेफिशिएंट डिमांड है, डिमांड की कमी है इकोनॉमी में, लोग डिमांड नहीं कर रहे हैं. ओके, तो कैसे डिफाइन करोगे डेफिशिएंट डिमांड का मतलब है व्हेन प्लान्ड डिमांड द प्लान्ड एडी इज लेस देन द प्लान्ड एएस. क्योंकि जब ये इक्वल हो जाते हैं तब क्या हो जाता है, इक्विलिब्रियम. ठीक है, जब दोनों इक्वल हो जाते हैं तो इक्विलिब्रियम की कंडीशन आ जाती है, इक्विलिब्रियम सेट हो जाता है इकोनॉमी में. बट यहाँ पे तो डिसइक्विलिब्रियम है, एडी प्लान्ड एडी इज लेस देन प्लान्ड एएस, दैट मींस द पीपल हैव प्लान्ड टू स्पेंड लेस देन व्हाट द प्रोड्यूसर्स प्लान्ड टू प्रोड्यूस. लोगों ने कम खर्च करने का सोचा है, लोग डिमांड कम करना चाहते हैं, लेकिन जो प्रोड्यूसर्स हैं दे हैव प्लान्ड टू प्रोड्यूस मोर, उन्होंने प्रोडक्शन ज़्यादा करने का प्लानिंग किया है. ठीक है, तो प्लान्ड एडी और प्लान्ड एएस के बीच में डिफरेंसेस हैं. तो वो डिफरेंसेस इस तरह के, एडी कम है तभी हमने इसको क्या नाम दे दिया है, डेफिशिएंट एडी, डिमांड की कमी. राइट, ओके रवेश स्टैंड अप. ओके, दिस इज कॉल्ड द डेफिशिएंट डिमांड. उस तरफ खड़े हो सर, उसको नहीं देखिए. नाउ अब हम इसको डायग्रामेटिकली दैट मींस मेजर करेंगे. समझ आया, डेफिशिएंट डिमांड ये है, कॉन्सिक्वेंसेस पता चल जाएंगे. जब डिमांड कम है, प्लांट एडी में डिमांड कम है तो क्या होगा, अनसोल्ड स्टॉक. भाई ये तो प्रोड्यूस ज्यादा करना चाहते हैं बट दे हैव प्लान टू स्पेंड लेस, तो क्या आ जाएगा, अनसोल्ड स्टॉक पड़े रह जाएंगे, अनसोल्ड स्टॉक की प्रॉब्लम अराइज हो जाएगी. अनसोल्ड स्टॉक की प्रॉब्लम अराइज होगी तो फर्दर प्रोड्यूसर्स विल रिड्यूस द प्रोडक्शन. पहले इस स्टॉक को बेचना चाहेंगे ना वो, तो प्रोडक्शन को वो घटा देंगे. ठीक है, सो मेजरमेंट ऑफ डेफिशिएंट एग्रीगेट डिमांड. ओके, सो दैट मीन एक चीज ध्यान दिमाग में रखो कि ये जो डेफिशिएंट एग्रीगेट डिमांड है ये इक्विलिब्रियम एग्रीगेट डिमांड से कम है ना. भाई इक्विलिब्रियम एग्रीगेट डिमांड कब होगी, जब एएस के इक्वल हो जाएगी. दिस इज इक्विलिब्रियम एग्रीगेट डिमांड एंड इक्विलिब्रियम एग्रीगेट सप्लाई. हमारे केस में क्या है, केस इज लाइक दिस, एडी इज लेस देन एएस, सो इक्विलिब्रियम एडी तो नहीं है ना, इक्विलिब्रियम एग्रीगेट डिमांड से कम है. राइट, ओके, सो इन डेफिशिएंट डिमांड द एग्रीगेट डिमांड इज लेस देन द इक्विलिब्रियम एग्रीगेट डिमांड. या फिर ये कह सकते हो जो हमारी एग्रीगेट डिमांड है वो उस डिमांड से कम है जो इक्विलिब्रियम सेट करने के लिए होनी चाहिए थी. So aggregate demand is less than the required aggregate demand for equilibrium. Equilibrium के लिए जो demand होनी चाहिए थी उससे कम demand है. Okay? And equilibrium कब होता है, जब planned aggregate demand becomes equal to planned aggregate supply. So ये वाली जो demand है ये कौन सी है, planned या actual? क्योंकि planned aggregate demand is less ना, ये तो situation है ही अभी, है ही नहीं अभी, ये तो equilibrium होता अभी तो नहीं है ना, अभी कौन सी सिचुएशन है, ये है प्लान्ड एग्रीगेट डिमांड. ओके, सो व्हेन द प्लान्ड एग्रीगेट डिमांड इज लेस देन द इक्विलिब्रियम एग्रीगेट डिमांड और लेस देन द एग्रीगेट डिमांड विच इज रिक्वायर्ड फॉर इक्विलिब्रियम, है ना. दो एग्रीगेट डिमांड है, ये वो एग्रीगेट डिमांड है जो इक्विलिब्रियम के लिए चाहिए थे. सपोज मैं कहता हूँ 20 यूनिट एंड 20 यूनिट, द कंज्यूमर प्लान टू बाय 20 यूनिट्स ऑफ कमोडिटी एंड द प्रोड्यूसर्स प्लान टू प्रोड्यूस 20 यूनिट्स ऑल्सो फॉर दैट कमोडिटी. प्रोड्यूसर्स भी 20 यूनिट का प्रोड्यूस करना चाहते हैं और कंज्यूमर भी 20 यूनिट खरीदना चाहते हैं, इक्विलिब्रियम हो गया. नाउ
The producers are planning to produce 20 units, but the consumers have planned to buy 18 units. Consumers 18 units buy करने का plan कर रहे हैं, ठीक है? They willing to buy 18 units only, but the producers are willing to produce 20 units, ठीक है? Difference आ गया, deficient demand है. तो equilibrium के लिए कितनी units की demand होनी चाहिए थी? 20 की, ठीक है? तो अगर 20 यूनिट की डिमांड होती तो इसे हम क्या कहेंगे, दिस इज द रिक्वायर्ड एग्रीगेट डिमांड. दिस इज द रिक्वायर्ड एग्रीगेट डिमांड किसके लिए रिक्वायर्ड है? इक्विलिब्रियम के. इकोनॉमी इक्विलिब्रियम में कब हो जाएगी? जब 20 यूनिट की डिमांड करने लगेंगे लोग, ठीक है? तब इक्वल हो जाएगा एग्रीगेट सप्लाई और एग्रीगेट डिमांड, ठीक है? क्लियर? तो रिक्वायर्ड एग्रीगेट डिमांड कितनी है? 20 यूनिट. एंड व्हाट दे आर प्लानिंग? 18 यूनिट. सो दिस इज कॉल्ड द प्लान्ड एडी and this is the required level. Sir, demand yes, demand के ऊपर based है. अगर demand घटेगी तो production घटा दिया जाएगा. अगर demand, यही तो economic cycle है, business cycle. और होते क्या है? अब ये ऐसा नहीं होता कि daily basis पे हर minute पे चलता है, ठीक है? साल नहीं, during a period, एक economy, एक during a period. क्वार्टरली भी हो सकता है, मंथली भी हो सकता है, ठीक है? उसको मेजर करते हैं, हर दिन का मेजर नहीं करते. तो डिमांड के बेस पे प्रोडक्शन कम ज़्यादा होता है, प्रोडक्शन के बेस पे डिमांड. कल ही तो बताते हैं एक्टिव नहीं है, इसके बेस पे ये चेंज होता है, ये इनएक्टिव. ये अपने आप से चेंज नहीं होता, ये चेंज होता है अपने आप से, ठीक है? तो इसे हम कहेंगे प्लान एग्रीगेट डिमांड विच इज लेस देन द रिक्वायर्ड एग्रीगेट डिमांड. रिक्वायर्ड क्यों कहा इसे? क्योंकि इतने की जरूरत है इक्विलिब्रियम के लिए. हम तो चाहेंगे ना कि इकोनॉमी हमेशा बैलेंस या इक्विलिब्रियम में रहे. तो दिस इज द रिक्वायर्ड एडी टू बी इन इक्विलिब्रियम. ओके, ये इक्विलिब्रियम में रहने के लिए रिक्वायर्ड एडी है. और प्लान कितना है? 18. ओके, तो डेफिशिएंट डिमांड को हम ये भी तो कह सकते हैं प्लान एग्रीगेट डिमांड इज लेस देन द रिक्वायर्ड एग्रीगेट डिमांड फॉर इक्विलिब्रियम. इक्विलिब्रियम के लिए जितनी एग्रीगेट डिमांड की जरूरत है प्लान एग्रीगेट डिमांड उससे कम है. इसी को तो हम क्या कहेंगे? डेफिशिएंट डिमांड, ठीक है? तो हम इसको मेजर करते हैं ग्राफिकली. तो डायग्राम बना लें हम. सबसे पहले इक्विलिब्रियम का डायग्राम बना लेते हैं. तो इक्विलिब्रियम के लिए हमें दो कर्व चाहिए, एक एएफ या इनकम कर्व उसको कह सकते हो. एएफ इज इक्वल टू वाई, पढ़ा था पिछले चैप्टर में. एंड एडी किसके इक्वल पढ़ा था लवेश? एएफ इज इक्वल टू वाई, तो एडी किसके इक्वल था? एडी एक्सपेंडिचर है ना, सी प्लस आई. दो तरह के एक्सपेंडिचर, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर एंड इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर. तो एडी इज इक्वल टू सी प्लस आई, वेयर एज एएफ इज इक्वल टू वाई. वाई को फर्दर इलाबोरेट करते हैं तो वाई इज इक्वल टू सी प्लस आई. वाई होता है सी प्लस आई, ठीक है? एंड एडी होता है सी प्लस आई. एडी एग्रीगेट डिमांड टू एक्सपेंडिचर की टर्म्स में मेजर करते थे ना. तो दो तरह के एक्सपेंडिचर, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर एंड इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर. या तो कंज्यूमर्स डिमांड कर रहे हैं या प्रोड्यूसर्स, या दोनों डिमांड कर रहे हैं. खर्च करना मन मीन डिमांड करना है ना. तो कंज्यूमर पे डिमांड कर रहे हैं, प्रोड्यूसर पे डिमांड कर रहे हैं, दोनों को मिला के अंदर बन गया एग्रीगेट डिमांड, राइट? है ना? तो एडी और एएफ अप्रोच हमें चाहिए इक्विलिब्रियम के लिए, ठीक है? से वाई या एएफ और एडी. तो इक्विलिब्रियम कब होगा? ये कौन सा टर्म है? एएफ पॉइंट फोर से शुरू होगा, जीरो से इनकम शुरू होती है ना, जीरो से. एएफ इज इक्वल टू वाई कहा ना अभी. एएफ इज इक्वल टू वाई क्यों कहा? एएफ इज इक्वल टू वाई क्योंकि प्रोड्यूसर की इनकम होगी, जितना वो प्रोड्यूस करेंगे सप्लाई करेंगे इन रिटर्न दे देंगे रेवेन्यू और इनकम, इसलिए सप्लाई को उन्होंने इनकम कहा, ठीक है? तो दिस इज एएफ कर्व या फिर वाई कर्व. पॉइंट ऑफ ओरिजिन से शुरू होगा, जीरो से शुरू होगा. एंड एडी ऊपर से शुरू होगा ड्यू टू ऑटोमेटिक कंजम्पशन. तो ये एडी कर्व है हमारा, ठीक है? क्लियर? एडी है ओ एक्स एक्सिस एंड ओ वाई एक्सिस. नाउ हमने दो तरह की एडी पढ़ी है, एक रिक्वायर्ड एग्रीगेट डिमांड और एक प्लान्ड एग्रीगेट डिमांड. जितना कि वो प्लान कर रहे हैं खर्च करने के लिए और जितनी चाहिए इक्विलिब्रियम के लिए. तो इक्विलिब्रियम कहाँ पे होगा? जहाँ पे एएफ और एडी
एक दूसरे के इक्वल होंगे, द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, ये द पॉइंट ई, दिस इज द पॉइंट ऑफ इक्विलिब्रियम, ओके। अब हम दो डिमांड पड़े हैं ना, अब हमें ये नहीं पता ये एडी प्लान्ड है या रिक्वायर्ड है, ठीक है। तो डेफिशिएंट डिमांड में प्लान्ड एडी कम होती है ना, तो इसको हम मान लेते हैं दिस इज द प्लान्ड एडी एंड रिक्वायर्ड एडी इज समवॉट हायर, दिस इज द रिक्वायर्ड एडी, रिक्वायर्ड ब्रैकेट में लिख देंगे, दिस इज द रिक्वायर्ड एडी, समझ जाएगा रिक्वायर्ड फॉर इक्विलिब्रियम। इक्विलिब्रियम के लिए जितनी डिमांड करने की जरूरत है वो ये है, और जितनी हो रही है वो ये है, ठीक है। तो एक्चुअल इक्विलिब्रियम कहाँ है, यहाँ रिक्वायर्ड एडी और एयर जहाँ पे इक्वल होंगे वो हमारी इक्विलिब्रियम है, ठीक है। लेकिन अभी इक्विलिब्रियम कहाँ है, नीचे है ना कहीं, ठीक है। तो जो हमारी डेफिशिएंट डिमांड है, डिमांड की कमी, कितनी कम है डिमांड, रिक्वायरमेंट से कितनी कम है, उसे कैसे मेजर करेंगे, द वर्टिकल डिफरेंस, इस वर्टिकल डिफरेंस, ओके। सो दिस इज द मेजरमेंट, ये कौन सा कॉन्सेप्ट है, दिस इज द मेजरमेंट ऑफ डेफिशिएंट डिमांड। डेफिशिएंट डिमांड पता चल गई, व्हेन द प्लान्ड एडी इज लेस देन द एयर, ठीक है। जब प्लान्ड एडी के कंज्यूमर्स आर प्लानिंग टू स्पेंड लेस देन व्हाट द प्रोड्यूसर्स आर विलिंग टू प्रोड्यूस, कंज्यूमर कम खर्च करना चाहते हैं, कम खरीदना चाहते हैं उससे जो कि प्रोड्यूसर प्रोड्यूस करना चाहते हैं, प्रोड्यूसर ज़्यादा प्रोड्यूस करना चाहते हैं लेकिन कंज्यूमर खरीदना कम चाहते हैं, ठीक है। मे बी उनकी इनकम कम होगी, रीजन कुछ भी रहा हो सकता है, ठीक है। तो डेफिशिएंट डिमांड को हम मेजर कर रहे हैं, डेफिशिएंट डिमांड, मेजरमेंट ऑफ डेफिशिएंट डिमांड, कैसे, द डेफिशिएंट डिमांड इज इक्वल टू द डिफरेंस, इसे हम कहेंगे इट इज कैसे, वर्टिकल डिफरेंस, इट इज द वर्टिकल डिफरेंस, वर्टिकल डिफरेंस किसका, वर्टिकल डिफरेंस रिक्वायर्ड एडी एंड प्लान्ड एडी का। डेफिशिएंट डिमांड क्या है, ग्राफिकली अगर इसे मेजर करते हैं तो क्या है, इट इज द वर्टिकल डिफरेंस ऑफ, वर्टिकल डिफरेंस ऑफ रिक्वायर्ड एडी एंड प्लान्ड एडी, जितने डिमांड की जानी चाहिए थी उससे कम हो रही है, 20 यूनिट की डिमांड की जानी चाहिए थी, रिक्वायर्ड डिमांड है, बट द कंज्यूमर्स आर ओनली विलिंग टू बाय 18 यूनिट, ओके। सो इन दोनों का डिफरेंस जो होगा वो क्या हो जाएगी, 2 यूनिट हमारी क्या है, डेफिशिएंट, 2 यूनिट से डिमांड कम चल रही है, डेफिशिएंसी कितने की, कमी कितने की है, 2 यूनिट की कमी है इक्विलिब्रियम पहुंचने के, ठीक है। So this is the measurement of deficient demand through graph or graphically we measure the deficient demand or kaise measure karte hain, the vertical difference, graphically the deficient demand can be measured by measuring the vertical difference or calculating the vertical difference of the required AD and the planned AD, required AD or planned AD ka jo vertical difference hota hai usse hi hum kya kehte hain, is इनको नाम दे देंगे वो पॉइंट को, दिस इज ई पॉइंट ऑफ इक्विलिब्रियम, ये ए है, ठीक है। इसको भी हम इक्विलिब्रियम कहेंगे क्योंकि एक्चुअल में तो एडी अभी यही हो रही है ना, प्लान एडी, कंज्यूमर्स आर प्लानिंग टू डिमांड फॉर दीज मच यूनिट और दिस मच यूनिट, ओके। सो एक्चुअल में एडी अभी यही है, ठीक है। सो अभी भी इक्विलिब्रियम है, इसे हम कौन सा इक्विलिब्रियम कहेंगे, इक्विलिब्रियम है तो डिसइक्विलिब्रियम तो नहीं हो सकता, डेफिशिएंट इक्विलिब्रियम या डेफिशिएंट डिमांड इक्विलिब्रियम कुछ भी कह सकते हैं, दिस इज डेफिशिएंट इक्विलिब्रियम और डेफिशिएंट डिमांड इक्विलिब्रियम, ओके। एंड दिस इज एक्चुअल इक्विलिब्रियम, दिस डिफरेंस ई यहाँ पे मिलेगा, वर्टिकल डिफरेंस है ना एडी और रिक्वायर्ड एडी का, तो वर्टिकल डिफरेंस यहाँ पे जो मिलेगा इसको भी कोई नाम देंगे, ठीक है। तो कुछ भी नाम दे दो, ठीक है। तो यहाँ पे अब मैं ग्राफ में दिखा दिया मैंने हर एक पॉइंट का, हम कोई ना कोई नाम देंगे, ठीक है। तो ये है ए, डायग्राम बन गया, जैसे कंस्ट्रक्शन करते हैं मैथ में, फिर उसको लिखना भी होता है ना कैसे कंस्ट्रक्ट किया। अब इसको लिखेंगे हम, फर्स्ट हम बता देंगे दिस इज ए एस कर और वाई कर, दिस इज ए डी प्लैंड ए डी, दिस इज प्लान रिक्वायर्ड ए डी, अबाउ प्लान एडी इज द रिक्वायर्ड एडी कर, ठीक है।
two points of intersection. Okay, the points of intersection, point of intersection, this intersection, planned AD and AS, the point of intersection of planned AD and AS. कौन सा है वो पॉइंट ए? द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ प्लैंड एडी. ये देखो प्लैंड एडी, यही एडी को हमने नाम दिया प्लैंड एडी. और किसका इंटरसेक्शन हुआ है यहाँ पे? ए एफ का. ये ए एफ है. इन दोनों का जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, तो द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ प्लैंड एडी एंड ए एफ, ब्रैकेट में लिखो विच इज ए, उस पॉइंट का नाम, ठीक है, इज कॉल्ड डेफिशिएंट इक्विलिब्रियम या डेफिशिएंट डिमांड इक्विलिब्रियम. इक्विलिब्रियम तो है बट डेफिशिएंसी ऑफ डिमांड है वहाँ. सो दिस इज डेफिशिएंसी ऑफ डिमांड इक्विलिब्रियम. इसी तरीके से द पॉइंट ऑफ नेक्स्ट पॉइंट, द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन किस किस का? ऑफ प्लैंड एडी, ये है प्लैंड एडी एंड ए. ओके, दोनों का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन क्या है? विच इज ए. द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ प्लैंड एडी एंड ए जो कि ए है, इस कॉल्ड, इस पॉइंट को हम क्या कहेंगे? डेफिशिएंट डिमांड या डिमांड डेफिशिएंसी इक्विलिब्रियम. ओके, डेफिशिएंट इक्विलिब्रियम या डेफिशिएंसी ऑफ डिमांड इक्विलिब्रियम. ओके, नेक्स्ट पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है ई. तो इसको भी ऐसे ही लिखोगे, सेकंड पॉइंट, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन किस किस का? अब किसका इंटरसेक्शन हो रहा है? एफ एंड रिक्वायर्ड एडी. एस तो वही है वाई एंड ये रिक्वायर्ड एडी है. ओके, तो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ एस एंड रिक्वायर्ड एडी विच इज, ब्रैकेट में लिख देना जिसको हमने नाम दिया है ई, ठीक है, इज कॉल्ड इक्विलिब्रियम, पॉइंट ऑफ इक्विलिब्रियम या फिर इक्विलिब्रियम. ये है इक्विलिब्रियम जो इकोनॉमी में सेट करना है, ठीक है, क्लियर. नाउ थर्ड पॉइंट, द डिफरेंस. दोनों पॉइंट हो गए, अब डिफरेंस निकालेंगे. मेजर कर रहे हैं ना, मेजरमेंट ऑफ डेफिशिएंट डिमांड. तो अगर ये लिख लिया है तो इसको दोबारा लिखने की जरूरत नहीं. थर्ड पॉइंट यही है, ठीक है. थर्ड पॉइंट क्या है? मेजरमेंट ऑफ डेफिशिएंट डिमांड. मेजर करेंगे डेफिशिएंट डिमांड को. हाउ डू वी मेजर? बाय टेकिंग द वर्टिकल डिफरेंस ऑफ रिक्वायर्ड एडी एंड प्लैंड एडी. रिक्वायर्ड एडी और प्लैंड एडी का जो वर्टिकल डिफरेंस है वही हमारी क्या हो जाती है? डेफिशिएंट डिमांड हो जाती है, ठीक है. हो गया मेजरमेंट. अब हम पढ़ेंगे कॉजेस, वजह क्या है, व्हाई पीपल आर प्लानिंग टू स्पेंड लेस या फिर ये डिमांड. सिंपल सी बात है, हम पढ़ेंगे किसके कॉजेस? डेफिशिएंट डिमांड के. डिमांड कम क्यों है? एडी के जितने भी कॉम्पोनेंट पढ़े थे, चाहे टू सेक्टर मॉडल में, चाहे थ्री सेक्टर मॉडल में, चाहे फोर सेक्टर मॉडल में, पढ़े थे कॉम्पोनेंट ऑफ एडी, टू सेक्टर मॉडल, थ्री सेक्टर मॉडल एंड फोर सेक्टर मॉडल. याद है भाई, टू सेक्टर मॉडल में कंज्यूमर एंड प्रोड्यूसर, ठीक है, एडी एक्सपेंडिचर की टर्म्स में मेजर करते हैं. तो टू सेक्टर मॉडल में एडी के कॉम्पोनेंट कौन कौन से हैं? एडी इज इक्वल टू, इन टू सेक्टर मॉडल एडी इज इक्वल टू सी प्लस आर, राइट. टू सेक्टर मॉडल में कंजम्पशन एक्सपेंडिचर प्लस इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर, ठीक है. तो यहाँ से उठा लो फर्स्ट पॉइंट ये, सेकंड पॉइंट ये, कॉजेज ऑफ डेफिशिएंट डिमांड टू सेक्टर मॉडल में. कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कम हो जाएगा तो भी एडी कम होगी, राइट. जब कंज्यूमर कम खर्च करेंगे तब दैट मीन्स कंज्यूमर्स की डिमांड कम हो गई ना. इफ द कंज्यूमर्स आर रिड्यूसिंग कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, सो डिमांड फॉर कंज्यूमर्स, द डिमांड ऑफ कंज्यूमर्स will reduce or get reduced, as a result AD will also decrease. ये दोनों में से कोई एक कम हो जाएगा तो भी तो AD घटेगा ना, है ना, क्योंकि दोनों को मिलके ही तो AD बना. ओके, पहले कसम में कंजम्पशन एक्सपेंडिचर 20,000 का था, इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर 50,000 का था, तो टोटल AD क्या हो गया? 70,000. अब कंजम्पशन एक्सपेंडिचर घट के 18,000 का हो गया, इन्वेस्टमेंट में चेंज नहीं आया है, तो एडी कितना हो गया? 68,000 हो गया एडी. इसे हम क्या कहेंगे? एग्रीगेट डिमांड क्या हो गई है? घट गई है. डेफिशिएंसी ऑफ डिमांड है ना ये, किसकी वजह से हुई? रिडक्शन इन कंजम्पशन एक्सपेंडिचर. फर्स्ट कॉज क्या हो गया? डेफिशिएंसी ऑफ एडी का डिक्लाइन इन कंजम्पशन एक्सपेंडिचर. ओके, फर्स्ट कॉज है.
तो जो पहले कंपोनेंट्स पड़े ना उन सबको घटा दो, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, इन्वेस्टमेंट। सेकंड पॉइंट क्या बना दोगे, डिक्रीज इन इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। कंजम्पशन एक्सपेंडिचर घटा तो भी एडी घट सकती है, इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर घटेगा तो भी एडी घट सकती है। अब थ्री सेक्टर मॉडल पे आ जाओ, एडी इज इक्वल टू, इन थ्री सेक्टर मॉडल एडी इज इक्वल टू सी प्लस आई प्लस जी, गवर्नमेंट आ जाती है ना थ्री सेक्टर मॉडल में, ठीक है, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर भी कम हो सकता है, ठीक है। तो थर्ड पॉइंट क्या बना दोगे, डिक्लाइन इन गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर, ओके, तो भी एडी कम हो जाएगी। गवर्नमेंट अपने या तो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर या फिर अपने इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर, मतलब गवर्नमेंट जो है डेवलपमेंट के ऊपर जो खर्च कर रही है उसमें कमी कर दी है। Now the government is not planning to spend more on their developmental program, so that means government expenditure कम हो गया। Government has declined the subsidies which it is giving to consumers। Government ने अपनी subsidies घटा दी है। Subsidies भी government का expenditure होता है ना, जो वो लोगों को provide करती है, ठीक है। तो government ने अपनी subsidies घटा दी, government ने pension देना कम किया, pension reduce कर दी है, ठीक है। Government ने अपने developmental जो एक्टिविटीज़ हैं उनको हॉल्ट कर दिया है, रॉक दिया है, तो भी खर्चा कम, इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर घट जाएगा। डेवलपमेंट के ऊपर किया गया खर्चा इन्वेस्टमेंट है, गवर्नमेंट का रोड बना रही है या फिर जो भी लाइक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है, ठीक है, उनको कम कर दिया, तो गवर्नमेंट की एक्सपेंडिचर कम हो गई। तो थर्ड पॉइंट क्या है, गवर्नमेंट हैज डिक्रीज देयर एक्सपेंडिचर, डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर या डिक्रीज इन गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर। फोर्थ सेक्टर मॉडल में क्या है, एडी, इन फोर्थ सेक्टर मॉडल एडी इज इक्वल टू जी के साथ होता है जाएगा सी प्लस आई प्लस जी, नेट एक्सपोर्ट प्लस एक्सपोर्ट माइनस इम्पोर्ट। नेट एक्सपोर्ट कैसे निकलते हैं, एक्सपोर्ट माइनस इम्पोर्ट। अब इनके दो अलग अलग पॉइंट बनाएंगे, ठीक है, अब ध्यान देना इधर। एग्रीगेट डिमांड एक्सपोर्ट के बढ़ने से बढ़ती है, ये हम पहले भी पढ़े थे, एक्सपोर्ट मीन हम डोमेस्टिकली प्रोड्यूस गुड्स को फॉरेन मार्केट में बेच रहे हैं, राइट। Export means we are selling domestically produced goods in the foreign market. That means हमारे domestic products की demand हो रही है ना foreign market में, okay, समझ गए। So export बढ़ेगी तो demand बढ़ेगी ना, तो AD बढ़ जाएगी। हमने AD को क्या करना है, घटाना है, तो export क्या कर देंगे, कम हो जाएंगे, तो AD कम हो जाएगी, ठीक है। तो next point बनाओगे, a decline in exports will result into deficient AD, exports कम हो गए, foreign market में हमारे products की demand घट रही है, demand ही तो घट रही है, ठीक है, so exports are declining, that's why AD is reducing, okay, AD is deficient, okay, imports, वो products जो हमारी country में produce नहीं हुए, ठीक है, the products which are produced outside the domestic boundary are being sold in our market, domestic market में बेचे जा रहे हैं, वो products जो बाहर produce किए गए हैं domestic market में बेचे जा रहे हैं। so अगर imports बढ़ जाएंगे तो domestically produced goods की demand कम हो जाएगी ना भाई, imports जितने ज़्यादा यहाँ पे होंगे तो variety of goods available हो जाएंगी, and कुछ लोग domestically produced goods की जगह किसको परचेज करेंगे, इम्पोर्टेड गुड्स, क्या पता वो सस्ते हैं अच्छी क्वालिटी के, रीज़न कुछ भी रहा, जैसे चाइनीज गुड्स यहाँ के डोमेस्टिकली प्रोड्यूस गुड्स से सस्ती होती है, तो लोग प्रेफर करते हैं ना उनको, तो जितना ज़्यादा वो मार्केट में आएंगी उतना डोमेस्टिकली प्रोड्यूस गुड्स की डिमांड कम हो जाएगी, तो इम्पोर्ट बढ़ेंगे तो डिमांड क्या हो जाएगी, कम, या एक्सपोर्ट का ऑपोजिट करते जाओ, एक्सपोर्ट डिक्रीज होंगे तो डिमांड कम होगी, और इसका उल्टा इंपोर्ट के ऊपर, इंपोर्ट इंक्रीज होंगे तो डिमांड कम होगी, लॉजिक हमने दे दिया, इंपोर्टेड गुड्स मार्केट में आएंगी तो दे विल रिप्लेस द डोमेस्टिकली प्रोड्यूस गुड्स, जब इंपोर्टेड गुड्स मार्केट में आ जाएंगी तो रिप्लेस कर लेगी डोमेस्टिकली प्रोड्यूस गुड्स, कुछ लोग तो उनको खरीदेंगे ना जो पहले डोमेस्टिकली प्रोड्यूस को खरीद रहे थे, अब वो इंपोर्टेड गुड्स को खरीदने लग जाएंगे तो डोमेस्टिक गुड्स की डिमांड कम हो जाएगी ना, ठीक है, तो एडी कम हो जाएगी जब इंपोर्ट इंक्रीज हो जाएंगे, तो डेफिशिएंट डिमांड का कॉज क्या है, इंक्रीज इन इंपोर्ट एंड डिक्रीज इन एक्सपोर्ट, ठीक है, तो ये कॉजेज हैं हमारे पास किसके, डेफिशिएंट डिमांड के, क्लियर, तो ये कंपोनेंट याद रखना अपने आप हो जाएगा, क्लियर, बाकी कुछ करना ही नहीं, ओके।